إن الصفا والمروة من شعائر الله قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله ما إمدت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمد اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد لا محدود درود پاک صاحب الاولاد آقا نامدار حبیب پروردگار سید ابرار احمد مختار مالک کل دانائی سبل ختم الرسل مولائے کائنات جان کائنات بلکہ جان جہان کائنات اصل کائنات فخر کائنات کامل کائنات مکمل کائنات اکمل کائنات مظہر کائنات اظہر کائنات اطہر کائنات مستر کائنات صدر کائنات منبع کائنات جناب احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وسلم دی بارگاہ عالیہ دے اندر درود و سلام دا نذرانہ پیش کرنے تو بعد میرے قابل قدر بزرگو دوستو نوجوان ساتھیو جناب دے سامنے قرآن مجید فرقان حمید برہان رشید لا ریب کتاب بے عیب کتاب منبع نور ہدایت کتاب اور ام الکتاب دے وچوں پڑھن دا شرف حاصل کیتا ہے دعا فرماؤ کہ رب تعالی حق سچ بیان کرنے دی توفیق عطا فرمائے اور جتنا دوست تسا تشریف لائے دور دراز تو یا قرب و جوار تو رب کائنات سب دا آنا مل بیٹھنا ذکر سننا سنانا اپنی بارگاہ دے اندر مستجاب فرمائے میرے معزز سامعین آج دی جو گفتگو ہے او دا نام ہے نالین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی برکات پچھلا جمعہ سی نالین مصطفیٰ اج ہے نالین مصطفیٰ دی برکات دعا فرماؤ کہ رب تعالیٰ حق سچ بیان کرنے دی توفیق عطا فرمائے صاحبو دوستو یاد رکھو کہ ہر انسان اپنے قدموں دے اندر جتیاں پاندا ہے اور پاندا رہے گا اور کسے دی جتی کسے دے چپل جوڑے چمڑے دے پلاسٹک دے کسے دے کسے چیز دے حضرات میرے آقا امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وسلم دے جوڑے بھی چمڑے دے سن آپ دے چپل مبارک نالین مصطفیٰ چمڑے دے سن یاد رکھنا ایک سائنسدان گزریا ہے بہت بڑا دانشور وہ کہندا ہے کہ جناب کھلے برتن مٹی دے برتن دے اندر مینوں پانی مل جائے اور جو والا آٹا روٹی مل جائے تے چمڑے دی جتی مل جائے زمین و آسمان دے حساب لان وچ پھر کوئی مشکل نہیں حضرات اتنا انہاں چیزاں دے اندر پاور ہے ہر انسان اپنے معیار دے مطابق جتی استعمال کردا ہے لیکن اون دی جتی دی ایک حد ہے اور وہ حد تو پھر اگے نہیں آ سکدی مثال دے طور تے عام انسان میرے ورگا طالب علم اور جناب ورگا کوئی چودھری صاحب کوئی پڑھا لکھا وکیل یا جناب والا صاحب افسر
या जज प्रोफेसर डॉक्टर ना किसे मजार दे अंदर जुत्ती पा के जा सकता है, ना मस्जिद दे अंदर जुत्ती पा के आ जा सकता है। हजरात तवज्जो करना, ओदी एक हद है मस्जिद दे बाहर गेट ते जाके जुत्ती उतार देवेगा, लेकिन एक नालैन है मुस्तफा, मेरे आका दे जोड़े मुबारक नालैन मुबारक मस्जिद दे अंदर आ भी सकते ने, अंदर रह भी सकते ने, दीवारां ते लग भी सकते ने, हत्ता के मुसलमान दे दिल ते भी सज सकते ने। मुसलमानां ने सजाया होंदा है नालैन मुस्तफा ला के, पैगाम की पिया दिंदा नालैन लाण वाला, मैनू आम ना समझिया जे मैं हजूर दे नौकरां दे गुलामां दा गुलाम। नालैन मुस्तफा हजरात ये मसला है। वैसे बंदा जुत्ती उठा के सिद्धी मस्जिद अंदर आके रख लवे तो मकरू है, जुत्ती झाड़ के तो फिर इस तरह पैक करके तो जगह है हद है उस जगह ते रखे, मिंबर देना नाल आके रख सकता है, ना जनाब वाला आके इस टेबल दे उत्ते रख सकता है, लेकिन पूरी दुनिया के अंदर एक जोड़ा एक ऐसी जुत्ती मुबारक है जिन्हों नालैन मुबारक कहते ने, वो मिंबर दे नाल भी रख सकते हो, इस टेबल ते भी रख सकते हो, सिर ते भी रख सकते हो। क्यों मेरे आका दी नालैन मुबारक दी शान है वे, जो तो मेरे आका इमाम अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सहाबी वसल्लम मेराज राती मेराज ते जा रहे सन, एक ऐसा मकाम आया कि तेरे मेरे नबी रुके रुके झुके कि मैं अपने नालैन उतारा। अल्लाह ने फरमाया प्यारे हबीब की पे कर दो, अर्ज की थी बारी ताला पाक जगह है अर्श मुबारक है, मैं इस वास्ते अपने जोड़े उतार रहा क्योंकि तू हजरत मूसा अलैहि सलाम ने भी फरमाया से कि प्यारे मूसा अपने जोड़े अपनी नालैन उतार क्यों, क्योंकि वादी मुकद्दस ते पाक मुकद्दस वादी जिंदर तुस आ गए हो। अल्लाह ने फरमाया प्यारे हबीब तुसी जोड़े समेत आ जाओ, वो कलीम सी तुसा हबीब हो। जरा सोचो मेरे आका दी नालैन मुबारक दिशान, हजरात मेरे आका दे जोड़े मुबारक इतना शान वाले ने, जदो मेराज दी राती मेरे नबी मेराज ते जा रहे सन, कायनात दा जर्रा जर्रा थले सी मेरे आका दे जोड़े मुबारक उत्ते सन, कायनात दा जर्रा जर्रा जमीन और आसमान पहला और दूसरा सत्य आसमान थले सन, नालैन मुस्तफा उत्ते सी। हजरत इसका उलमा ने एक जुमला लिखा है, जनाब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाल शरीक बन के मेराज दी राती जा रहे सन, शरीक बन के जाते सफर दे शरीक सन, एक ऐसी जगह आई कि जनाब जिब्राइल नु रुकना पै गया, अर्ज की थी मैं अगे नहीं जा सकता, वो शरीक बन के जा रहे सन रुक गए, ते जेड़ी नालैन से नौकर बन के जा रही सी नाल ही गई, नौकर कदमां दे अंदर जेड़ा हो और रुकता नहीं और मंजिला पा लेंदा है। हजरात तवज्जो, मेरे शेख कामिल हजरत बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला ले आपने लिखे इसरारुल औलिया दे अंदर आप फरमांदे ने कि हजरत मूसा अलैहि सलाम जो कहे तूर ते गए ना, अल्लाह ने फरमाया प्यारे हबीब मूसा अलैहि सलाम कहे तूर ते गए सन, उन्हां दे जोड़ां दी वजह तो वादी मुकद्दस बन गई पाक जगह बन गई, लेकिन सुनया जो तुहाडे जोड़े लग जाणगे असी नु अर्श नु कल्ला अर्श नहीं बल्कि अर्श मुअल्ला बना लवां, जोड़े नालैन मुस्तफा एक पास है, इतना शाना वाले, और मैं तो कहना ना कि वो मोची भी नसीबा वाला, वो मोची खुश नसीब, वो मुकद्दरा वाला मोची कि जिन्हें मेरे आका दे जोड़े तैयार किए और जोड़े तैयार करके मेरे आका दी बारगाह दे अंदर पेश करना। और यकीनन ईमानदारी नाल दसो जो मेरे आका दी बारगाह दे अंदर जोड़े पेश होंदे होणगे तो सरकार वेख के नाले मुस्कुराते भी होणगे ते नाले दुआ भी अता फरमांदे होणगे, तो कितने नसीबा वाला मोची है कि तवज्जो करना।
हर इंसान अपने अपनी ताकत के मुताबिक अपने आपे दिल के तकवे के मुताबिक काम करता है। हजरात वो मोची नहीं सी कला, वो सहाबी रसूल भी सी जड़ा भी सी। मासल माफ करना माजला, क्योंकि अजकल फतवियां का दौर है कि छोटी मोटी गल भी वो फेसबुक से चलाई जाए नेट से तो फौरन कुछ लोगों की अल्लाह ने ड्यूटी लगाई है सिर्फ उन्होंने काम यही है तनकीद करना, फौरन जनाब फतवा ला देना, उन्हें यह नहीं वेखना कि किस लेवल से बात हो रही है। इस वास्ते मैं लफज कह गया कि सहाबी तो सहाबी है, चाहे जो भी काम करे, कपड़े का काम करे ताजर है या कटन का काम करता है, हुदैबिया के मकाम से सहाबा ने नाल सरकार के माल मुबारक भी कटे तो वह भी जनाब नाइया का काम करने वाला है, लेकिन है सहाबी साहबी वर्गा फिर साहबी को नहीं जरा सरकार दे जुल्फ़ों को हाथ ला के सोहनी सोहनी कटे, साहबी वर्गा भी साहबी को। हजरात आओ मेरे आका इमाम अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कदी कदी अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ना फरमांदियां ने सरकार कदी कदी आप नंगे पैर भी चलते सन, तवज्जो करना, नंगे पैर भी आप चलते सन, अक्सर आप नालेन इस्तेमाल करते सन, कभी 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 कभार ऐसा मौका भी आ जाता सी कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नालेन मुबारक उतार के चलते सन। हजरात इसकी वजह क्या है, मैं जब इस रिवायत में पढ़िया है मैं खुद इहदे उत्ते तवज्जो की, मैं तालिब इलम हाँ, मैं अपने इलम के मुताबिक और कम इलम हाँ, ना कि सुनकर इंसान हाँ, तो मैं उस इतना जितना मेरे को इलम है मैं मुताबिक जुमला अखज कर सकना, वरना उलमा तो बहुत कुछ बयान कर सकते हैं। सरकार की दीद से भी मेरे गुलाम होंगे जेडे जुतियां भी नहीं खरीद सकेंगे, ऐसे गरीब उम्मती भी होंगे जिन्हों को जुत्ती खरीदने के पैसे नहीं होंगे। सरकारे वसल्लम आप इस वास्ते कदी कदी नालैन उतार देंदे सन, कोई उन्होंने मेणा ना मारे जाओ नंगे पैर ही चले, बल्कि जदू कोई इस तरह का मेणा मारे उन्होंने कवे कि मेरे आका भी तो पैदल चले ने ना, नंगे पैर चले ना। सरकार दी सुन्नत आओ एक होर हदीस मुबारक अबू दाऊद शरीफ की समात फरमाओ, जनाब हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह ताला अन्हो सहाबी रसूल है, आप फरमाते हैं कि साडे आका दा इमाम अंबिया दा तरीका कार ऐसी कि जो आप आके सहाबा दे अंदर बैठते सन, अपने गुलामा दे अंदर आके बैठते सन, आप बैठे रहते सन, जो आप उठ के जान लगते सन ना जी, अगर आपका इरादा होंदा सी वापस आने का भी मैं वापस फिर फौरन लौट के आना है, सरकार अपनी कमली मुबारक या कोई ना कोई निशानी उत्थे छड़ के जाते, कोई ना कोई निशानी छड़ के जाते सन, कमली मुबारक या कोई भी चीज निशानी के तौर पर छड़ के जाते सन। अगर इमाम अंबिया अपनी निशानी जी रखते सन निशा तौर पर अपना आसा मुबारक या कमली मुबारक चादर मुबारक तो अस समय जाते सर सोने ने वापस आना है, अगर निशान रखते वापस नहीं आना। मुस्लिम शरीफ के हदीस मुबारक है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी ने इस हदीस मुबारक का है, साहबी का नाम सुन के तुम मुंह चबाई जाओ, मैं वेख रहा कि तुम चने खा रहे, कुछ बंद ना चने खा रहे हैं, जुम्मे ते आके मुंह च बही जा रहे हो, अल्लाह के बंदे दंदों को कुछ होया पे, मैं सहाबी का नाम लिया सुभान अल्लाह, सुनिया की पहचान ही इतों हो जाती है जी, सुन्नी उन्हू कहते मेरे इस पुरफितन दौर दे तजर्बा है मेरा एवे जिदे सामने सहाबी का नाम लिया जाए तो मचल के कवे सुभान अल्लाह पता चलता है सुन्नी है, वरना सहाबा का नाम आया जाए कईयों नू पीड़ पै जाती है, सहाबा का नाम आया जाए कईयों नू तकलीफ होंदी है। मैं आना असी कल भी सुननी अज भी सुननी कब्र भी सुननी हशर भी सुननी, अज भी सहाबा दे नौकर कल भी सहाबा दे नौकर कब्र भी सहाबा दे नौकर हशर वाले दिन भी सहाबा दे नौकर, सहाबा तो शान उच्चा है अहले बैत तहार सुभान अल्लाह, कोई यह अकज़ ना करे असी सरकार दे आल दे वैसे नौकर हाँ पर सहाबा भी सहाबा है, तो सहाबी का जिथे नाम आ जाए कहना ना पवे सुभान अल्लाह कहो बल्कि खुद क्या करो सुभान अल्लाह। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अच्छा मैं कहना अल्लाह मेरे तराजी हो जा, तुसी भी कहते हो अल्लाह मेरे तराजी हो जा, हर पीर फकीर दुआ मंगते अल्लाह मेरे तराजी हो जा,
जनाबे मास्टर खालिद उस्मान साहब भी कहते हैं अल्लाह मेरे ते राजी हो जा, जनाबे नंबरदार साबिर साहब किबला भी कहते हैं अल्लाह मेरे ते राजी हो जा, आज रहमत नंबरदार साहब भी कहते हैं अल्लाह मेरे ते राजी हो जा, और जितना दोस्त अहबाब तुसे तशरीफ फरमाओ मैं किदा किदा नाम लवा, हर बंदा कहता है जनाबे मलिक निसार अमान साहब भी कहते हैं कि जनाब अल्लाह दी बारगाह अल्लाह राजी हो जा, सुबह शाम हर खतीब अदीब हर नकीब हर नमाजी मुत्तकी परहेजगार दुआ करता है, पंजे नमाज़ा पढ़ के कुरान पढ़ के रोजा रख के हज करके उमरा करके ज़कात दे के सदकात और खैरात दे के तस्बीहात करके दुआ करता कि अल्लाह राजी हो जा अल्लाह राजी हो जा, साडा बाबा असकर बांग पढ़ते भी इस नीयत नाल अल्लाह राजी हो जा अल्लाह, सारे बोलो अल्लाह राजी हो जा, मेरा आशिक साहब भी जुड़िया खलोता है अल्लाह करे अल्लाह ने तौफीक दे वदाना पड़ता है अल्लाह राजी हो जा, मकसद की है हर इंसान की कोशिश है अल्लाह राजी हो जा, असी दुआवां करते फिरते हैं राजी हो जा, अल्लाह नबी दे सहाबा दे बारे कहंदे राजी अल्लाह हो अनहुम मरदू अन मैना ते राजी आए मेरे ते रहमांगे कयामत तक राजी हो जा, वो आंदा मैं हजूर दे नौकरां ते कल भी राजी हाँ अज भी राजी हाँ कल भी अज भी राजी हाँ, और कुरान दे अंदर सनद जारी कर दी रज़ी अल्लाह अन्हु मरदो अन हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह हो बात इत्थे चले सी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह हो ताला ना आप फरमांदे ने मैं भी बैठा सोने नबी दी बारगाह दे अंदर, सैयदना अबू बकर सिद्दीक भी बैठे ने, सैयदना हजरत फारूक आजम भी बैठे ने रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सहाबा किराम दा जम्मे गफीर है, मेरे आका इमामुल अंबिया खुतबे इरशाद फरमा रहे ने, वाज़ो नसीहत फरमा रहे ने, अपने तेरी मेरी तरह नहीं सन वेखदे जनाब, जो आया तो उन्होंने वेख लिया, जो गया तो उन्होंने तक लिया, ना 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 सहाबा किराम बैठे होंदे सन बस इको ही लगन आती सी सोने का चेहरा उते साडी साडी अख हो ते सोने दा चेहरा हो, हजरत सहाबा दी हमेशा कोशिश रही है, हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने मैं बैठा साहब अकरम बैठे ने असे टिक टिकी लगा के चेहरा वदुहा पढ़िए कुरान चेहरा वदुहा उच्चे इस्तकबाल फिर कहो रब्बे कहना था कुरान रब्बे कर दे खाल के कहना था निशान फरमा अल्लाह था कुरान अक्षा बेश व्या कर दे रब तवज्जो करे आजे खाल के कहना था जदू तवज्जो करे आजे तेरे मेरे इंसान आहार हर इंसान दी आम इंसान दी वारी है ये अल्लाह ने फरमाया वत्तीन वज़ैतून वतूर सीनीन वहाज़ल तवज्जो करा जे मैं जुमला समझाना चाहना याद रखिया जे अल्लाह ने चार कसम उठा के फरमाया इंसान मैं तेरो डांडा डांडा ही सोना बनाया है बड़े ही खूबसूरत बनाया है बहुत आसन सूरत बनाया है हजरात तवज्जो करा जे अल्लाह ने पूरे इंसान की कसम उठाई है अख की कसम नहीं चेहरे की कसम नहीं लेकिन जब ज़ात मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वारी आई ये रब्बे कनात ने फरमाया सोने इंसान बड़ा ही सोना है बड़ा ही सोना बनाया है लेकिन जब मेरे नबी दी बारी आई है अल्लाह कदी चेहरे दी कसम उठांदा है कदी अखां दी कसम उठांदा है कदी जुल्फां दी कसम उठांदा है कदी रुखसारां दी कसम उठांदा है कदी जुबान दी कसम उठांदा है कदी मेरे कदे हथां दी कसम उठांदा है कदी अल्लाह यार दे चलण दी कसम उठांदा है कदी अल्लाह यार दी कमली दी कसम उठांदा है राज मेरे आका दिए शान हजरात मेरा नबी कमली पावे ते अल्लाह ने या अय्युहल मुज़म्मिल कुमुल कुमिल लैला इल्ला कलीला अल्लाह ने फरमाया कमली वाले आ मैनू तेरी इस कमली दी कसम मैनू
تیری اس چادر دی قسم ہے حضرات توجہ کرے جے سارے پیار والے دوست بیٹھے ہو ایتھے پیار والے عشق والے حضور دے نوکر بیٹھے ہو ذرا جملہ سمجھیا جے اس کپڑے دے اندر جناب میں کپڑا پا لواں سر تے کوئی بندہ ہی نہیں کہے گا مینوں تیرے اس کپڑے دی قسم ہے نہ لو حضرات جے کوئی قسم اٹھائے گا او دے کول پوچھیا جائے گا قسم اٹھان دی کی وجہ ہے او کوئی جواب دے گا جناب مینوں اس کپڑے نال بڑا پیار ہے کہ فریدی صاحب اپنے گلے دے اندر رکھ دے نے حضرات لگے جدو میرا نبی کپڑا استعمال کر دے اے دے اندر نہ نماز دا مسئلہ ہے نہ روزے دا مسئلہ ہے نہ زکات دا مسئلہ ہے نہ شریعت دا مسئلہ ہے اللہ نے فرمایا یا ایھا المزمل او کملی والے مینوں تیری چادر دی قسم ہے اللہ اکبر کبیرہ جے سونا چادر پاوے تیرا بھی قسمہ چکدا ہے جے سونا چلدا پھرے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بعد میں عرض کر رہا سا اسی بیٹھے ہیں صحابہ کرام دا جمع غفیر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے ہوئے ہیں میرے آقا امام الانبیاء بھی بیٹھے ہیں میرے آقا بعد نصیحت پہ فرماتے ہیں اچانک سونے نبی اٹھ کے تشریف لے گئے جدو میرے آقا گئے نے حضرات توجہ کرا جے دوسرے صحابہ کرام بھی بیٹھے رہنے میرے آقا بھی بیٹھے رہنے صحابہ کرام بھی بیٹھ توجہ حضرت ابو بکر بھی بیٹھے نے حضرت عمر بھی بیٹھے نے بیٹھے بیٹھے میرے آقا اٹھو تشریف لے گئے جدو میرے آقا تشریف لے گئے سارے صحابہ باقی بیٹھے رہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرما دے نے سارے صحابہ کرام بیٹھے نے پر میرے دل تے ایک خوف جیا محسوس ہویا ہے کاش کہ کہیں ایسا نہ ہو میرے نبی نو کوئی تکلیف نہ پہنچا دے حضرت ابو ہریرہ فرما دے نے میں اپنے نبی دی تلاش واسطے پیچھے نکل پیا وا تلاش کردیاں سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرما دے نے قبیلہ بنو نجار دا ایک باغ حضرات قبیلہ بنو نجار میرے آقا دے غلام بیٹھو جڑے حاجی بیٹھو جناب تساں اس باغ دی اس محلے دی زیارت کیتی ہوئے گی بنو نجار دی جدو زیارت کیتی جاندی ہے متعلم دسدا ہے جناب او محلہ اے ایدے وچ میرے آقا دے نانکے رہندے ایدے اندر میرے آقا دے نانکے رہندے سن ایدے اندر میرے آقا نے اپنا بچپن دے کچھ دن گزارے نے اللہ اکبر کبیرہ توجہ کریا جے اس جناب والا بنو نجار دے باغ دے اندر ایک انصاری دا باغ اے میرے آقا تشریف لے آئے آ کے اس باغ دے اندر بیٹھ گئے نے حضرت ابو ہریرہ فرماندے نے میں تلاش کردا کردا جدو دیوار دے کول آیا مینوں خوشبو ہے مصطفیٰ تے جدو لفظ خوشبو وال عارفاں دا سلطان گیا فرماندے نے الف اللہ Oh.
چل جناب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں توجہ کریں آج آ فرماتے ہیں میں چار چفیرے دیوار دا رستہ دیوار دا دروازہ تلاش کیتا ہے فرماتے ہیں مینوں دروازہ نہیں ملیا فرماتے ہیں کہ میں تلاش کرنا کرنا ایک نالی ملی ہے جیہ دے وچوں پانی باغ نوں جاندا سی حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں کیونکہ آپ دبلے سن پتلے سن فرماتے ہیں میں او دے وچوں تھلوں دی سکڑ کے اندر چلا گیا جدوں میں اندر گیا ماں میرے نبی دی دید پئی ہے میرے آقا ویکھ فرماتے ہیں ابو ہریرہ کی گل کیوں پریشان ہے حضرت ابو ہریرہ عرض کر دین یا رسول اللہ کملی والے میرے دل دماغ دے اندر اج ایک سوال پیدا ہویا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ دشمن کوئی تانوں تکلیف نہ پہنچا دے میں اس واسطے پریشانی دا شکار ہو گیا تانوں تلاش واسطے نکل پیا کلا میں نے ابو بکر بھی میرے پیچھے وے جناب حضرت عمر بھی پیچھے وے او سارے تانوں تلاش پہ کر دینے میرے آقا امام الانبیاء مسکرا کے آپ نے فرمایا ابو اتار کے دیتی ہے فرماتے ہیں ابو ہریرہ میری نالین پکڑ لے باہر چلا جا جیڑا بھی تینوں ملے اونوں جا کے خوشخبری سنا دے کہ کملی والے فرماندے نے جیڑا سچے دل نال گواہی دے گا کیڑی چیز دی گواہی اشہاد اللہ الہ الا اللہ واشہاد ان محمد عبدہ ورسول جیڑا سچے دل نال کلمے دی گواہی دے دے گا خوشخبری سنا دے میرے آقا فرما دے انہوں جنت کی خوشخبری سنا دے جنت کی خوشخبری سنا دے حضرت ابو باہر نکلیا وا جدو باہر آیا باغ تو باہر آیا مینوں سید حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ ملے نے حضرت ابو ہریرہ فرما دے نے میں جا کے جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نو آکھیا اے عمر میرے آقا نے فرمایا جڑا سچے دل نال گواہی دے وے کلمہ طیبہ دے انہوں جنت دی خوشخبری دے دو جنت دی بشارت دے دو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمان نے تیرے کول کیڑی دلیل حضرت عمر نے جدو سوال کیتا تیرے کول کیڑی دلیل اس ٹائم جناب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے جوڑے مبارک کٹ کے نالین کٹ کے نشانی دیتی ہے فرمایا ابو ہریرہ نے اے عمر ویکھ لے کملی والے نے نشانی بھی نال دیتی ہے کملی والے نے نالین مبارک نشانی بھی نال دیتی ہے حضرات توجہ کرے جے پہلے زمانے دے اندر دستور تے قانون سی جدو کوئی اپنا تحفہ نال بھیج دے نشانیاں نال بھیج دے ہن تے نشانی کوئی بن گئی میسج کرنا تے نمبر آ جاندا فلانے صاحب دا نمبر نشانی ہے کوئی جناب نال بات کرنی تے پہلے نمبر نشانی دے طور تے آ جاندا فلان صاحب دا جناب والا موبائل نمبر ہے اس ٹائم دلیل کھا دیندا سی حضرت ابو ہریرہ فرماندے نالین مصطفیٰ نالین مصطفیٰ نالین مصطفیٰ حضرت عمر رضی اللہ تعالی جدو سنے آئے آپ نے حضرت ابو ہریرہ دے کر کے سینے تے ہاتھ مارے دھکا دیتا ہے حضرت ابو ہریرہ گھر گئے نے جدو ابو ہریرہ گھرے نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی کھڑے سن پھر اٹھا لے آئے حضرت ابو ہریرہ گئے ٹر پہ فرمانے میں اپنے نبی دی بارگاہ دے اندر تیری شکایت کراں گا کملی والے میں تیرا کاسے دا پیغام لے کے گیا ماں جناب عمر نے مینوں مارے جناب عمر نے مینوں دھکا دیتا ہے اگے اگے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ٹر پے نے پیچھے پیچھے جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ چلدے چلدے جناب اسے باغ دے اندر پہنچے نے حضرت ابو ہریرہ نے شکایت پیش کیتی ہے میرے آقا امام الانبیاء نے جناب عمر نے فرمایا عمر کی گل ہے کیوں میرے ابو ہریرہ نے دھکا دیتا ہے کملی والے کیا تساں ایک پیغام دیتا میرے آقا نے فرمایا ہاں ہاں پیغام بھی میں دیتا ہے دلیل دے طور تے اپنے جوڑے نالین بھی دیتی ہے کوئی نشانی پوچھے تے ویکھ لوے حضرت عمر عرض کرنے کملی والے آ سونے آ لجپالا بے مثالا اے با کمالا منا دلال مہربانی کرو لوکی نماز چھڑ دین گے روزہ چھڑ دین گے اور نیکی دے سارے کام چھڑ
ਛੱਡ ਦੇਣਗੇ ਸੋਹਣਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਜੀ ਏ ਮਗਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਦੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਮਰ ਠੀਕ ਏ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਉਂਝ ਹੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद ने मेरे कदी बार गाह अंदर शिकायत की शिकायत की और मेरे अक्का का जवाब सुने जे सरकार फरमाने मेरे साहबा मेरे अबू हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद का मजाक ना उड़ाया जे एदिया पिंडलियां आम नहीं एदिया पिंडलियां कयामत वाले दिन एक पास रखिया जान और जबले ओदे तराजू के अंदर रखिया जाए अब्दुल्ला दियां पिंडलियां ज्यादा वजनी ने एड़ा जनाबे वाला मुकद्रा वाला शाना वाला है इतना शाना वाला है जनाबे वाला मेरे नबी दा बिस्तर उठाए मेरे आका दा आसा उठाए मेरे आका दे मिसवाक उठाए मेरे आका वास्ते मुसल्ला उठाए मेरे आका दे नालैन उठाए जी जो मेरे नबी चलते सन हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद दे अंदर डंडा आउंदा सी ए डंडा लैके अगे अगे मेरे नबी दे चलदा सी होर किसे दी जरूरत नहीं कि मेरे नबी दे अगे चले बाप अब्दुल्ला बिन मसूद तेनू लखा सलाम और जदू भी चलते मेरे नबी दे अगे अगे चलदा है सहाबा सारे पिछे ने नबी अगे वे अब्दुल्ला उना दे हजरात तुसी परेशान होके बैठो आगे कि ये किवें हो सकदा हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद नूं पुछिया गया है तू अगे क्यों क्यों चलना वजह की है हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद जवाब दिंदे ने मैं इस वास्ते चलना वा कोई मूजी जानवर ते कोई मूजी बंदा मूजी मर्ज वाला गंदे अकीदे वाला सामने आ जाए किधरे मेरे नबी नूं तकलीफ ना पहुंचाए अगर उहदा तकलीफ दा इरादा होएगा ते अब्दुल्ला
जी डंडा चलेगा, अब्दुल्ला बिन मसूद फैसला अपना आप करेगा। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमा देने, मैं फिर जनाब दसांगा दूर दे गुलाम जिंदा ने। अल्लाह अकबर कबीरा। जो मेरे नबी जाके रुकते ने, इधर देखना, जो रुकते ने मेरे नबी रुकते ने, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद बैठ जाते ने। आ मेरे आका दे नाले नू उतार लेंदे ने, नाले नू उतार लेंदे ने। इधर हुण देखना नाले, मैं दो किताबें दो हवाले पढ़ने, इस तरह के हवाले ज्यादा ने लेकिन गल्ला बड़ी दो चार दिलचस्प ने। हजरात जो नाले नू उतार लेंदे ने, एक रिवायत है वे हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद ने एक थैला तैयार कराया होया से, उस थैले दे अंदर मेरे आका दे जुत्ते मुबारक नाले ने, मुबारक चप्पल मुबारक नाले ने मुस्तफा, उन्हें थैले दे अंदर पाके उन्होंने बंद। इधर देखना हूं, इधर इंज करके मेरे नबी का गुलाम सीने नाला के बह जाते। नहीं समझे तुसा गल ना, इंज करके सीने नाला के बह जाते। अब्दुल्ला बिन मसूद नाले मेरे आका दी गल्लां सुनदा रहिंदा है। दूसरी रिवायत मैं इस तरह पढ़ी, जनाब सुनोगे ते दिल दे अंदर जनाब वाला जगह दिया जे, मौका बड़ा मजेदार बन जनाब बात कर लगा। आपने कमीज मुबारक सतु सते बटन लगवाए ने, उन्हें खुले खुले जनाब वाला कफ रखे सन बगैर बटन वाले, और खुले खुले कफ होने सन। जो मेरे आका अपने नालैन उतारते सन, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद सज्जा नालैन उठा के मेरे आका दे जनाब नाल मुबारक ए दे अंदर पा लेंदे सन। खब्बा उठा के इधर वाली साइड ते पा के बाजू नाल ला के जला के बह जांदे सन, सीने नाल ला के बह जांदे सन। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद दे कॉल पुछदे आ, अब्दुल्ला जदू नाले ने मुस्तफा सीने नाल लगदा महसूस की होंदा, फरमांदे ने दिल दरिया है समंदर मदीना ते मदीना है ना। साड़ी इस मस्जिद दे अल्हम्दुलिल्लाह हर महीने दे विच 15 20 12 10 तो उत्ते हर महीने विच आज ही सरकार दे रोजे तो मिले इस मस्जिद दे। हुण भी 12 बंदियां दा काफिला रोजे रसूल ते बैठा है। पिछले पीर आया है, इस पीर फिर टुर गया है होर दा। दुआ करो कि अल्लाह करे असीं भी जाइए रोजे रसूल ते। फिर दुआ ही कर दो ये मदीने वालिया, ओ बसेर होजा तेरा मदीने वाले आ, ओ बसेर होजा तेरा कोई
तवज्जो है, इश्क हो तो ऐसा, इश्क हो आओ नाले ने मुस्तफा दे नक्श दी बात, नक्श मुबारक, खुद नालैन नहीं नक्श, नकल यानी समझान वास्ते माजला माफ करना, नालैन दी नकल करना काफी दोस्त जनाब साहब पेंसिल नाल उतार लेना नक्शा, साड़ियां दुकान ते भी लगा, साड़े मकान ते भी आशिकां ने लाया होंदा है, आशिक दा जेड़ा भी डेरा है ना, मैं कुछ दुकान ऐसियां जाना उन्होंने दुकान ते भी नालैन मुस्तफा लगा होया है और लिखा होया ना अस्सलातु वस्सलाम अलैका या, मैं जानना ऐसे आशिक जानना उन्होंने इश्क नु लखा सलाम, जिन्होंने ये अकीदा है ये मोहब्बत है किबला, गड्डियां दे उते अंदर जनाब ना नालैन मुबारक छोटा जन नक्श मुबारक लाया होया है, इनु फजूल ना समझा करो कि मैं बस एक दिन आवे कागज नक्श लाया है, किसी मौलवी दे फतवे वाले पासे ना सोचा जे आओ मैं तुहानू इहदी बरकत तुहानू दसना कि बरकत के ये आज दे साडे कुछ लोगों ने यह फतवे दिते होने पिछले की करते रहे मान लगो मैं गल तो रहा ये तो 100 साल तो जनाब थोड़ा कमो पेश जरा फसाद जगड़े हिंदुस्तान ने आए हैं इस तो पहले दिमाग की करते सन किबला बुजुर्ग गुजरिया है इमाम है बहुत बड़ा अल्लामा है शेख उल हदीस मुत्तकी आलम है शेख अबू जाफर अहमद बिन अब्दुल मजीद रहमतुल्लाह ताला अलैह बहुत बड़े अल्लामा सन हवाले का जिम्मेदार मैं याद रखे मेरे को मौजूद है वाला लाइब्रेरी के अंदर बिल्कुल तैयार है ये उस्ताद सन से बच्चों पढ़ाते सन उस्तादा की बड़ी शान है बड़ी शान है उस्तादा की बड़ी शान है ये जो पुराने लोग बैठे हो ना तुम पढ़े लिखे ये मेरे नाल इत्तेफाक करेंगे ना नौजवानों नूं ते कदर भी नहीं उस्ताद दी ये आज भी जो पुराने बैठे ने पढ़े लिखे अपने उस्तादों के सामने जदों भी खलोंदे ने इंज हाथ बन के खलोंदे ने उस्तादों के सामने आकड़ खां बन के नहीं बैंदे आकड़ खां बन के गल्लां नहीं करदे तवज्जो है आज जी नाल उस्तादों के अगे जनाब वाला उच्चा लहजा गर्म लहजा भी नहीं अपनांदे ओए उस्ताद दी इतना शान है हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला ने अच्छा सोचो मैं छोटा ना लिया है चलो ठीक है मैं तुम्हें कह के सुभान अल्लाह कवई अद्दे फिर मैं भी हकदारी हो गया ना नहीं किया हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला ने आप दा जनाब किबला भाई गुलाम रसूल साहब बेटा लख जिगर जनाब हजरत अली अकबर रजी अल्लाह तआला आप नूं एक उस्ताद ने उस्ताद का नाम है हजरत अब्दुल रहमान अल्लाह ताला अली अकबर का उस्ताद दीन नूं बचाण वालियां दा उस्ताद कलमा बचाण वालियां दा जन्नत दे मालकां दा उस्ताद मेरे नबी दी सूरत वाला अली अकबर उहदा उस्ताद अब्दुल रहमान सूरह फातिहा पढ़ाई इमाम हुसैन नूं पता चलिया कि मेरे पुत्र ने सूरह फातिहा पढ़ ली है हजरत इमाम हुसैन गए 1000 सूट ले गए सुभान अल्लाह वाह हुसैन इब्न अली तेरी अजमत नु लखा सलाम इतना अमीर है हुसैन 1000 सूट लेके गए जा उस्ताद नु 1000 सूट भी पेश किया और काफी दिरहम दिनार हजारों की तादाद वो भी पेश किए कीमती किस्म के मोती के हीरे सन वो उन्होंने मुंह के अंदर रख के फरमान ने यही कुछ घर पिया सी जो होर भी होता तो मैं वो भी दे सकना सी इमाम हुसैन ने सबक दिता है उस्ताद कोई मामूली शख्स नहीं चाहे दीन का उस्ताद हो या दुनियावी तालीम का उस्ताद हो या किसी कसर करे इसका हालात तलाश करने वाला दो उस्ताद हो उस्ताद उस्ताद ही होता वजह है कि मैं तजर्बा रखना जिन्ना उस्तादों का एहतराम किया है उन्होंने कबर चमकिया जिन्ना उस्तादों का एहतराम किया है दुनिया के उन्होंने ना चमके ने जिन्ना उस्तादों का एहतराम किया है उन्होंने इज्जत तार तारे ते जनाब वाला चांद सूरज बुलंद होए ने चार चफेरे उन्होंने सितारे के जनाब वाला गूंज उठी है जिन्ना उस्तादों का एहतराम किया है जिन्ना बदबख्ता उस्तादों के खिलाफ जुबान खोली हो इत्थे भी बर्बाद ने आखिरत बर्बाद हो गए और हजरत इमाम अबू जाफर अहमद बिन मजीद अब्दुल मजीद रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लामा ने जरा सुभान अल्लाह कहो तो मैं गल करूं हजरत इमाम हजरत अबू जाफर अहमद बिन अब्दुल मजीद रहमतुल्लाह तआला अलैह आपने जनाब वाला 6 नक्श बनाए
मेरे आका दे नाल लैन दे नक्श मुबारक नाल मुबारक दे नक्श जुत्ती मुबारक दे जनाब लैन जी करो कि नकल उतारी के सोने दी जुत्ती इंज सी इंज सी इंज सी जनाब वाला निशान मुबारक निशान दे तौर ते नकल बना के छे जनाब ला अपने नक्श बनाए ने आपने एक शगिर्द नु दित्ता दूजा दूजे शगिर्द नु दित्ता है तीजा तीजे नु दित्ता है चौथा चौथे नु दित्ता है हत्ता के छे नक्शन आपने छे शगिर्द नु जनाब तकसीम कर दित्ता है हजरात तवज्जो कर शगिर्द लेके चले गए ने कुछ अरसे बाद जनाब वाला एक साल बाद एक शगिर्द ऐसा हजरत तवज्जो अहमद अबू जाफर रहमतुल्लाह ताला अलैह आ फरमान ने बेटा सुना की हाल है आंदा उस्ताद जी होर ते कोई नहीं नाले ने मुस्तफा दे नक्श दा तुहानू कमाल सुनावा उन्हें क्या बेटा मैनू सुना केड़ा कमाल है मैं अपने घर के अंदर सा मेरी बीवी नू जनाब वाला रात में एक रात तकलीफ हो गई पेट के अंदर दर्द तकलीफ हो गई जनाब वाला बड़ा दर्द होया बड़े बड़े हकीमत तबीबां दे कोल गया बड़े बड़े डॉक्टरों दे कोल गया जिदे कोल गया मैं डॉक्टर ने जनाब उन्हू ला इलाज करार दिता है उस्ताद जी मैं बड़ा परेशान रहा वां बड़े बड़े इलाज करांदा रहा पर मेरी बीवी ठीक ना हुई एक दिन मेरे दिल दिमाग के अंदर आया है उस्ताद ने जड़ी नाले नक्श बना के दिता से ओदा ते तजर्बा करा के कितना कमाल रख दी ओ नाले ने मुस्तफा दा नक्श फरमा देना उस्ताद जी मैं ओ नक्श उठा के अपनी बीवी दे पेट ते जिथे दर्द सी उसे जगह ते रखी आए अल्लाह दी बारगाह ते दुआ कीती है अल्लाह इस नक्श ना लैन वाले दे सदके नाले ना लैन दा सदका मेरी बीवी नु शिफा दे दे मुबारक पेट दे उते उसे टाइम अल्लाह ने करम कर दिता है उसे टाइम अल्लाह ने मेहरबानी कर दी ते दर्द खत्म हो गए इंज हुंदा सी कि मेरी बीवी नूं कदी कोई तकलीफ नहीं होई उस्ताद जी इहदा की कमाल है अग्गे उस्ताद ने जिहड़ा शेर पढ़िया जवाब दिता उहदा तरजमा मैं पेश कर देण लावा आपने फरमाया बेटा इह नालैन असल नहीं उहदी नकल है नक्श नाल है नाल मुबारक नक्श हाज़ा मिसालो सुन जमीओ खिसाल ही सल्लो अलैहि व सल्लम मिसालो नाल ही सल्लो बड़े बड़े
चिट्ठी नहीं हुई। एक दिन बच्ची का प्यार वेख्या जे अपने बाप नूं बुलांदियां दी अप्पू जी जरा मेरे नेड़े आ जाओ जे बाप जदों नेड़े आ जी बेटी फरमांदे ने अप्पू जी मैं रोजाना सुनदियां तुसीं मेरे आका दे नालें दे फज़ाइल बयान करदे हो सोने दे नक्श मुबारक दे नालें मुबारक दे फज़ाइल बयान करदे हो बाबा ए लोकां वास्ते फज़ाइल ने घर वास्ते भी आए ने मेहरबानी करो नक्श मेरे बन लैओ मैं भी उहदे तों फायदा उठावां बच्ची दा की दा है जदों उस जनाबा बाप ने नक्श मुबारक दिता है असल ओरिजिनल ना लैन नक्श दिता मेरे आका दी जुत्ती मुबारक दा बच्ची भी बड़ी सियाणी सी उन्हें उस टाइम उठा के जनाबे वाला अखां ते नाल लाया अखां ते ला के आंदी अल्लाह इस ना लैन वाले दा सदका नाल ना लैन दे नक्श दा वास्ता है मेहरबानी कर मेरी अखां ठीक कर दे बच्ची ने जदों ना लैन मुबारक नक्श हटाया है अल्लाह ने करा फरमाया है ते बच्ची पढ़ती पई है हाजा मिसालो लाल है सल्लो गल ओला बेकमाल है कशफ दुजा बेजमा सलामत रखे एडा वड़ा मजमा होवे ते किसे नूं नारा भी ना आए घंटा हो गया मुसलसल बोल रहे हैं वाह मेरी कौन ए साड़ी कौम दा ए अकीदा है तकरीर भी मौलवी आप करे सुभान अल्लाह भी आप आखे सारा कुछ आप करे मेरे एक दो मुक्तदी ने उन्होंने सिद्धा तो करना है पर अज मैसेज देता पाया सारा दिन खोता रेड़ी चलाते ने बार दुकान से बह के कहते फरीदी ने आखो जुम्मा इंज पढ़ावे जुम्मा इंज पढ़ावे तेरा काम है खोता रेड़ियाँ चलाना तू की जाने दीन की है मुसल्ला रसूल की है अज वार नहीं देता पाया वार अगले जुम्मे ना लेके कहगा तेन तकलीफ का दिए जिन्हां दी दुकान ते बह के गल्लां करदे ने मैनूं उन्हां ते भी अफसोस उन्हां टोकिया नहीं मुसल्ला रसूल ते समझाण वास्ते आलम नूं आलम दौना जरूरी है मिंबर ते बहण वास्ते मिंबर ते आलम नूं आलम समझा सकदा किवें बहणा है वह अनपढ़ दोवें सारा दिन नलके लांदे ने सारा दिन खोता रेड़ियां चलांदे ने ते वह मशवरे देंदे ने अज तारे क्यों परेशान है मेरे कोल पुछ लवी हजरात मैं दसना चाहना वा बड़े आशिक एक ते हाजी भी मुसल्ला रसूल खबरदार तेन आओ जमीला सही नहीं आती तू आना इमामत मसले कर जो है जितना दूर आए बैठो मेरे मेहमान इमाम के उत्ते कभी जुबान ना अगर कोई गलती नजर आ भी जाए ना इंसान है गली अंदाज हो सकते मैं गलत सानू दस ना तुम गलत कर रहे सही कर रहे तू सारे दिन लावे नलके सारा दिन खोतियां चलावे रेड़ियां चलावे हैं ते फिर आ जावे फरीदी साहब नो फिर जी उस टाइम किसे नु नहीं देंदे लैन सिद्धी दी टाइम किसे नु मैं तेरी इंतजार करा कईयां ने बाहर जाके नहीं करना वो केड़ा है आ जाए जे मैं दस देवांगा लेकिन अगला भी सुन ये मुसल्ला रसूल है अपनी कुर्सी से किसी नहीं बैठ देंगे मुसल्ले तो नबी पाक हर बंदे खलोन देता है
चलिए चलिए हाके में वक्त खलीफा मेहदी आज अनवर साहब एक बादशाह गुजरे है ये मास्टर साहब की फरमाइश ना जी उधर आना चाहना अल्लाह जाने एक की कर देने लेकिन फरमाइश वाले पास आना चाहना है हाके में वक्त बादशाह वक्त बैठा है खलीफा मेहदी उसका नाम है एक बाबा आया एक नाल उठाई हुई है पटके के अंदर बनी हुई है जुत्ती आके कहने बादशाह जी बाबा बादशाह मैं तेरे वास्ते तोहफा लेके आया सुभान अल्लाह उच्चे बादल खबरो ना दो तरीके होने जो खतीब नीवा हो जाए मुक्तदी उच्चे हो जाते हैं हाँ यह तरीका होता जी तो इस तरह बने हुए हैं बादशाह मैं तेरे वास्ते तोहफा लेके आया केड़ा तोहफा कह लगा जनाब ए जड़ी मैं ना नाल बनी हो जाए ना नाल बाबा मेरी जेब फिलफोर यही खड़े सन लै जा कबूल फरमा लिहाजा होर होंगी तो मैं तेन देना सी बाहर जाके ना नारे मारता फिर वाह बादशाह कमला होया उन्हें कदम चुकिया बाहर बादशाह बोल उठा मेरे नबी ने वेख्या भी नहीं है मेरे नबी के दौर में इस तरह की चीज बनी नहीं है उन्हें क्या बादशाह फिर कबूल क्यों किया कह लगा मैं इनू नहीं वेख्या अपने नबी आले पासे निस्बत आले पासे वेख्या मैं तो निस्बत वेखी है इन्हें बहाना किया मेरे नबी के नाम का अगे मैं चेक करना सी मैं भी दसिया है जो तू लुटेरा दिल इश्क का लुटेरा मैं भी हाँ तू अपने रंग च लुट मैं अपने रंग च लुटिया जावांगा इस तरह हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह आप ही बैठे ने एक बंदे मरासी दिन हालात खराब हो गए कहन लगा सुने ख्वाजा गुलाम फरीद ना सैदा की बड़ी तजीम करता है और सैयद बन के ख्वाजा साहब न लुट दिया सैयद बन के आए ना आके ना ख्वाजा साहब के सामने अस्सलाम वालेकुम बड़िया पगा बनिया मैं सैयद हां जो सैयद का नाम आया ना ख्वाजा गुलाम फरीद ने मसनत छोड़ी फरमान ने बादशाह उत्ते आ जा हुण मरासी ते मरासियां दा पुत्तर खुद मरासी प्यो मरासी दादा मरासी खानदान मर सारा नसल सारा टब्बर मरासी बैठा है मरासी नूं मसनत मिल जाए उन्हों की पता मसनत केड़ी है बैठा आकड़ फाकड़ बन ख्वाजा साहब जी बाबा जी ख्वाजा साहब लंगर खत्म हो गया दाने कोई नहीं हजूर फिक्र ना करो लंगर मिल वे सी गुलाम ने इशारा किया लंगर लाओ लंगर आ गया ख्वाजा साहब कपड़े कोई नहीं पर मैं कपड़े भी मिल गए सन जाओ कपड़े चा के आओ जेडे वेलो कपड़े चा के इत्थां रखो समझते बैठे वे जी मलिक राज समझते बैठे वे जी इत्थां रखो उन्हें रख दिता ख्वाजा साहब बाले वास्ते कोई होर कोई सब्जी सुब्जी कोई फल फूल भी खेलना हो चौधरी इमरान साहब जनाब मलिक शहजाद मलनवी साहब तुसी कवालियां सुन दो ना सराय की वेतन नातां भी तुहानूं ज्यादा तजर्बा होगा गेना माल मटीरियल ख्वाजा साहब ने इशारा किया भी वह भी चाओ वह भी आ गया बंडला ने बंडला आ गए ख्वाजा साहब बड़े लजपाल वे सवारी साढ़े कोल कोई नहीं ना घोड़ा ना ऊठ ना कोई चीज है ते सब पैदल मंजने साढ़े जूतिया त्रुट वैसे मेहरबानी करो ना कोई सवारी को ऊंट घोड़ा तो दे दो आप गुलाम को फरमान ने मानिए घोड़ा भी छिका जरा मेरा खास किस्म का घोड़ा ना वो छिकिया छिके आते ने फरमान ने एक घिनो मेरा साई एक घिनो मेरा सही हजरात मेरासियां का पुत्र जनाब माल भी देखे हाल भी देखे अपनी औकात किलो काल भी देखे मैं कित्था ख्वाजा कित्था कोट मिठन का राजा कित्था हुण कदी इडे देखे पासे देखे अखां विचों आंसू नाल दिल दिमाग सवाल है अपने आप कदम मरासियां का पुत्रा जल्दी जल्दी समान चा कोई ते कोई जानन वाला आ गया ना ऊं दस दिता ना ख्वाजा साहब को ये तो मरासिया मरासी का पुत्रा है पुत्र है चित्रोल थी वैसी जल्दी निकल बस लगे ते ला के तू नस्ते फज बन हजरात जेड़े वेले उठन लगा ना ख्वाजा साहब आदन सही इवें ना करो तू सा बादशाह मैं नौकर इस
सवारी ते बिलहेस हां तुसा पाहो अदा महार पकड़ ते मैं नौकर बन के ऐलान करें दावे सा। हुण मिरासियां दा पुत्र आरफ साहब सवारी दे उत्ते बैठे थिया अगां लगाम छिकेंदा पे कान जनाब अब्दुल गफूर शाह साहब लगाम छिकेंदा पे कान खाजा गुलाम फरीद छिकेंदे वेंदन रोंदे वेंदन अखियों विच हंजू वहेंदे वेंदन मिरासियां दा बाल घोड़े दे उत्ते बैठे चौधरी बणिया बैठे टू नंबर सैयद बणिया बैठे आकड़ फाकड़ आई पई है जेड़े वेले गया ना एक हदूद आई पर मैं हाथ बात क्या दिन से इत्थों तक पहुंचावना साडा काम है अगर तुस अपना आप जानो जेड़े वेले ओ चेला गए वापस आए मसनत ते बैठन खाजा गुलाम फरीद भी बैठे खलीफे भी बैठे खलीफे बड़े तत्ते होके बैठन तप्पे बैठन हाथ बात क्या दिन सही बड़े मुर्शिद लजपाल रे आ फरमाने गाल क्या है सही ओ तो फलाना मिरासी हां फलाने दा पुत्र हां तुसा को आके आखे मैं सैयद हां तुसा मसनत दीते माल मता दीते फिर सवारी बिल है सवारी दी लगाम छिक के किसी तोड़ छोड़ भी आयो आ फरमेंदर मैं इकू भी जानदा इंदे अब्बे को भी जानदा इंदे डाडे को भी जानदा इंदे परदादे को भी जानदा इंदे खानदान को जानदा इंदे कबीले को जानदा ते हुजूर ए क्या कीते वे फरमाया कमले ओ जदन ई आके आखे ना मैं सैयद हां मैं इवे जिथे मेरा नबी फरमेंदा बैठे अबू बकर आज दे दे आए खाजा साडे ना ते अपने आप को कुर्बान कर मैनु पता चला सी भी ये जनाब सैयद है तवज्जो है तो मैं उहदा ओह एहतराम करदा रहा लेकिन जदों बाहर निकलिया उहदे मुक्तदियां ने मैनु कहा सैयद नहीं मैं ते अपनी नीयत मैनु जो पता चला मकसद की भाई सानू जो साडे वड्डियां ने पढ़ाया असी ओही एहतराम ए याद रखा जे हजरात अगे चलिए दो रिवायतां सुन लो ते बात गल खत्म रिवायतां छोटियां मुख्तसर मेरे नबी दा नक्श मुबारक नालैन मुबारक नक्श नक्श ओरिजिनल नालैन नहीं नालैन की कापी फरमाया उलमा ने लिखा है जेड़ा बंदा अपने सीने ना ला के रखेगा उनू मेरे नबी की जियारत जरूर होएगी सीने नाल नक्श सिर्फ ला के रखेगा नालैन मुबारक जियारत मुस्तफा होगी और दूसरी रिवायत इस तरह है जेड़ा बंदा नक्श नालैन मुबारक अपने नाल रखेगा सीने में जेब के अंदर तवज्जो करना इमाम तिलमिसानी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने और आइमा करम लिखे हवाले ते जिम्मेदार माया पर मैं जेड़ा नक्श अपने कोल रखेगा ओ पहले ते को नु ज़ियारत मुस्तफा होगी और दूसरी दलील ए फरमाया कि ओनु गुंबद खजरा दी हाजरी मदीने दी हाजरी नसीब होगी तवज्जो करना जिस बंदे दे कोल नक्श होगा उस बंदे ते जादू नहीं चलेगा जिस बंदे दे कोल नक्श मुस्तफा होगा उस बंदे दे उते हासदीन दा हसद नहीं चलेगा जिस बंदे कोल नक्श मुस्तफा नाल मुबारक होगी ओ जनाबे वाला जादू टूने तो महफूज रहेगा दुश्मन दे वार तो महफूज रहेगा शैतान दे मकर फरेब दुख तो महफूज रहेगा हासदीन दी हसद तो महफूज रहेगा अगर ओ चांदे के मैं बेलियां सजना दे अंदर उच्चा मकाम हासिल करा ओ नक्श नालैन अपने कोल रखे अल्लाह ताला नु बेलियां विच उच्चा मकाम अता फरमा देगा तवज्जो करना जिस घर के अंदर नालैन मुस्तफा दा नक्श होगा उस घर के अंदर बरकत होगी और जिस बेड़े विच होगा वो बेड़ा जलन तो महफूज रहेगा डुबण तो महफूज रहेगा तवज्जो है ना हत्ता कि मैं किताबां अंदर पढ़िया है जिस टाइम बच्चे दी विलादत हो तो औरत नु तकलीफ हो बहुत ज्यादा नालैन मुबारक दा नक्श सच्चे हाथ च पकड़ा डालो ते नाले दुआ करो नालैन दा वास्ता दो अल्लाह करम कर देंदा है।
اس نقش تے ٹائم نہیں اللہ میری حاضری قبول فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین